हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। सो गाइस, आज हम लेकर आए एक एलईडी लाइट, जिस एलईडी लाइट का नाम है इंटेलिजेंट एलईडी लाइट। और अगर आप उसकी अनबॉक्सिंग वीडियो देखना चाहते हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ इंटेलिजेंट वाली लाइट। आप गाइस इधर आप नाम भी पढ़ सकते हो, इंटेलिजेंट लाइट है इस लाइट का नाम। चलिए हम अनबॉक्सिंग भी करते हैं अभी। ये गाइस देख सकते हो कुछ इस टाइप की लाइट आ गई है इसमें। गाइस देख सकते हो अभी ये रहा इसका चार्जिंग पॉइंट गाइस, एंड ये है इसका फर्स्ट वाला बटन ही ऑन का है, जिसमें ये येलो लाइट जल रही है। एंड अभी ये सेकंड लाइट से वाइट लाइट हो जाएगी गाइस। अब देख सकते हो ये ऑरेंज लाइट हो गई, ये वाइट लाइट हो गई, ये ऑरेंज लाइट होगी, ये वाइट लाइट हो गई। सो गाइस ऐसे ही आप कर सकते हो। और अगर आपको ऑफ करनी है, और इसमें बहुत सारे ऑप्शंस भी मिलता है, जैसे ब्लिंक, ये देखो ब्लिंक भी हो जाते हैं। एंड ये फिर से जल गई ब्लिंक होके, फिर से एक और बार दबाओ तो गाइस ये अभी थोड़ी देर बंद होके फिर से चल जाएगी। एंड एक और बार दबाओ तो ये परमानेंटली बंद हो जाएगी। सो गाइस डिज़ाइन की अगर बात करें, सो गाइस ये डिज़ाइन में बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है, बहुत ज़्यादा डिज़ाइनर सी लग रही है। देख सकते हो यहाँ पे कॉर्नर्स पे भी। एंड गाइस ये जो मूविंग के लिए दे रखे हैं गाइस, ये देखो ये जो मूव कर रहे हैं, इसे आप कहीं पे भी स्टिक कर सकते हैं, अपनी वॉल्स पे भी स्टिक कर सकते हैं, कहीं पे भी आप स्टिक कर सकते हैं ये। एंड आप इसे चला सकते हैं। बात करें अगर इसकी चार्जर पॉइंट की, तो गाइस आप देख सकते हो वो वी वाला नहीं है, इसमें चार्ज कुछ अलग शेप है। अभी बात करते हैं इसके चार्जर की, तो ये गाइस अभी निकालता हूँ मैं इसका चार्जर। ये गाइस देखो कुछ इस टाइप का चार्जर आता है गाइस इसमें। ये इसमें कुछ इस टाइप से भी मिलता है, इसे उतारना पड़ता है। फिर गाइस काफ़ी छोटा सा है इसका चार्जर, गाइस काफ़ी छोटा सा है इसका चार्जर, बट ठीक है, लगने में तो हो सकता है। एंड गाइस आप देख सकते हो इसे लगा देना है वो प्लग में, एंड इसे लगा देना है इस लाइट के पॉइंट पर। एंड गाइस जब भी ये चार्ज होने लगेगा तब यहाँ पे जलेगी रेड लाइट, और जब ये पूरा फुल चार्ज हो जाएगा तब जलेगी इसमें ग्रीन लाइट। सो गाइस अगर आपको ये पसंद आ रही हो तो मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ पे जाके ख़रीद सकते हैं। बाय द वे अगर आपको ये लाइट अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना। और थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।